ये एबटाबाद के मेन रोड की हालत है अभी इस टाइम। ये गाड़ियों की सत्यानाश, घरों का सत्यानाश। ये देखें, ये नल है, ये घरों की हालत है। ये जो लोग, ये बहुत लोग मुतासर हो गए। अगर ही फंस जाएगी तो फिर इसको कैसे मुश्किल हो जाएगा। अपनी मर्जी करना खान बाबा। ओहो, ये पीएमए रोड की हालत है। ये गाड़ियों की हालत देखें आप, ये नालों की हालत देखें। ये पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी की हालत देखें। ये लोगों के घरों की हालत है। ये तो 10 घर नज़र आ रहे हैं ना, ये जहाँ पे हज़ारों घर ऐसे हैं जो तबाह हो गए हैं बिल्कुल।